क्या तुमने कभी सोचा हम लोगों को ये स्नीज़ यानी कि छींक क्यों आती है? तो देखो, अब होता पता क्या है, जब भी कोई डस्ट पार्टिकल या माइक्रो ऑर्गेनिज़्म हमारे नाक में चले जाते हैं, तो ये डस्ट पार्टिकल हमारे नाक में मौजूद इन सिलिया को इरिटेट करते हैं। इस इरिटेशन की वजह से ये सिलिया हमारे ब्रेन को कुछ सिग्नल सेंड करती है कि भाई देख यहाँ पे कोई आ गया। इसके रिस्पॉन्स में हमारा ब्रेन हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम को कुछ सिग्नल सेंड करता है, जिससे रिस्पायरेटरी सिस्टम के अंदर हाई प्रेशर क्रिएट होता है और रिफ्लेक्स एक्शन से हमारी आंखें भी बंद हो जाती हैं। फिर 160 किलोमीटर पर हावर की स्पीड के साथ हमारे अंदर से गंद बाहर निकल जाती है।